हाय गाइस, फिर से नए वीडियो में स्वागत है। ये आज आई है अपने पास टोयोटा इनोवा। इसका प्रॉब्लम है गियर बॉक्स। बहुत आवाज़ आ रहा है गियर डालने के टाइम पे। इसके गियर ही नहीं गिर रहे। चालू करते बरोबर आवाज आ रहा है। ऐसा आवाज आ रहा है पूरा। खोलेंगे गियर बॉक्स, दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है। सी क्लच प्लेट टूट चुकी है, अंदर प्रेशर प्लेट भी टूट गई। दिखाता हूँ खोलने बाद। इसके लिए ये खोलना पड़ेगा, नीचे से गियर बॉक्स खोलना पड़ेगा। आ गया गियर बॉक्स बाहर। ये बेयरिंग की क्या हालत हो गई, प्रेशर प्लेट टूट गई। लाएंगे नवी। डाल दिया हमने नई क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट। अभी बिठाएंगे गियर बॉक्स में बेयरिंग, बिठा देंगे गियर बॉक्स। दिखाता हूँ चालू करके। तो हो गया पूरा गियर बॉक्स फिटिंग, लगा दिया डंडा विंडा। अगर कवर रह गया लगाने को। दिखाता हूँ चालू करके। साउंड एकदम बंद हो गया, गियर एकदम स्मूथ हो गई। तो हो गई पूरी फिटिंग। करेंगे गाड़ी चालू। क्लच एकदम स्मूथ हो गया, हल्के पैर से भी दब रहा है। गियर भी अच्छे गिर रहे। हो गई गाड़ी चालू, मस्त गियर गिर रहे, मस्के की जैसे।